खिलौने के बारिश हो रहा है। ओ माय गॉड। ये डम्पर देखो बच्चों। खिलौने के तो आज बारिश हो रहा है। अरे डंपर में चेक करता हूँ चला के। ओ माय गॉड। ये देखो बच्चों, ये तो भाई ये देखो कितना मस्त लग रहा है डंपर। ये हमें मिला। चलो इसे मैं सेट करता हूँ। और बच्चों देखता हूँ कौन कौन से खिलौने का बारिश हो रहा है यहाँ पे। चलो भाई इंतजार करता हूँ। अरे ये तो हल्क राजा गिरा। ओ भाई देखो आसमान से हल्क राजा गिरा। अरे इसका पैर तो खुल गया। ओ माय गॉड देखो। इसका पैर तो खुल गया था। देखो ये कितना मस्त है ये हल्क राजा। ये पूरे सारे खिलौने मेरे पास आएगा अभी, देख सकते हो हल्क राजा। गाड़ी में उठ गया। अरे अरे चलो चलो मैं देखता हूँ और कौन कौन से खिलौने गिरते हैं यहाँ पे। और मैं इसका करके आपको दिखाता हूँ। ओह भाई ये तो जेसीबी गिरा देखो बच्चों। आसमान से हमें जेसीबी मिला। वाह क्या गजब लग रहा है, देख सकते हो बच्चों इसका पहिया। इतना मस्त लग रहा है, इधर से मिट्टी वगैरह खुदाई करेंगे तो क्या मस्त जबरदस्त है। चलो भाई साइड करता हूँ बच्चों और देखता हूँ कौन कौन से खिलौने ऊपर से गिर रहा है। चलो भाई स्टार्ट करो स्टार्ट करो। अरे अरे ये तो केकड़ा है भाई, ये देखो केकड़ा भी ऊपर से गिरा। और यहाँ पे हेलीकॉप्टर है बच्चों, ये कितना मस्त लग रहा है देख सकते हो। ओ भाई तेरे, चलो सेट करते हैं इसे। और देखता हूँ बच्चों कौन कौन सा खिलौना है तो मेरे पास में। चलो चलो मैं देख कर लेता हूँ। फिर मैं देख लूँ। अरे ये तो हिरन है भाई, ये देखो भाई। बिच्छू है बच्चों देखो। कितना मस्त मस्त खिलौने हैं। और मैं देखता हूँ। अरे यार ये तो मिनी कार है बच्चों, देखो यहाँ मिनी कार भी आया। चलो चलो सेट करता हूँ और कौन कौन से खिलौने आ रहा है। जबरदस्त जबरदस्त खिलौने बारिश से मैं देखो इत्मीनान से गिर रहा है। अरे भाई ये इतने सारे जंगली जानवर देख सकते हो बच्चे, इसे भी काट करते हैं। यही सारे कर लेता हूँ। और देखता हूँ कौन कौन से खिलौने इस्मान से गिर रहा है। चलो बच्चों चलो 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 चलो। चलो बच्चों। अरे भाई ये देखो यहाँ पे बाघ भी निकला। और होटल भी बंद कर दिया देख सकते हो बच्चों। अरे ये क्या भाई, चलो चलो होटल में खाना खाना है। तो भाई मिनी कार ही लेके जाएंगे, तो इस साइड करता हूँ एक और मिनी कार है। साइड करता हूँ देखते हो कौन कौन से खिलौने आ रहे हैं। अरे भाई ये क्या भाई। हाथी राजा भी आसमान से गिरा देख सकते हो। इसको तो ढूंढ रहा था उसी टाइम से देखो। और यहाँ पे बच्चों देखो आसमान से रेड कार भी, रेसिंग कार मिला। ओ भाई। हाँ देख सकते हो बच्चों कितना मस्त लग रहा है। तो इतने ढेर सारे खिलौने हमें गिरा आसमान से मिला। ओ भाई ये तो काफी खतरनाक खतरनाक है देख सकते हो बच्चों। और हल्क राजा भी है। वाह गजब का खिलौना मिल गया बच्चे। आसमान राजा हमें खिलौने ढेर का ढेर दिए देख सकते हो। ये सबको घर ले जाएंगे। बाय बाय बच्चों।